बिल्ली दादी को एक तरबूज देता है और वो तरबूज खेत में लगा देता है, लेकिन ऐसी दिन आएगा कोई सोचा नहीं था। रुक जा बेटी, तेरा घर में मैं हमेशा खुशहाली लेके आऊंगा। तेरा मम्मी पापा हमेशा खुश रहेगा। बस मेरा एक काम कर दे, ये वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे और अपने सच्चे 5 मित्रों को ये वीडियो शेयर कर दे और कमेंट में हर हर महादेव लिख दे। फिर कुछ दिन बाद खेत में तरबूज भर गया था। फिर दादी और बिल्ली मिलके तरबूज लेके मार्केट में बेचने जाता था। हमेशा ही ऐसे बेचने जाता था। फिर एक दिन आके देखा कि कुछ दुष्ट बंदर खेत में घुस आया है। फिर बिल्ली और दादी मिलके उनको छड़ी लेके सबको मारने लगा है।